अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और यहाँ मैंने अपनी मॉर्निंग टी पी ली है और यहाँ पे देखिए अम्मी जो है ट्रेडमिल पे वॉक कर रही हैं। देख सकते हैं आप लोग, अम्मी रोज़ मॉर्निंग में और इवनिंग में ट्रेडमिल पे चलती हैं। और ये हमारी बन रही है लौकी की सब्ज़ी। देख सकते हैं आप लोग। इसमें अम्मी आपने क्या क्या डाला है? मिर्चा, नमक, जीरा, धनिया पत्ती। ओके, बहुत ही इजी रेसिपी है, तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। मिर्चा, धनिया, नमक, बस इसको डाल के बन जाती है। और अभी साथ में बनेंगे पीली दाल और राइस। देख सकते हैं मैं ये लैपटॉप जो है सेल आउट करने जा रहा हूँ, क्योंकि ये हमारी बहन का है, बड़ी वाली। उन्होंने ये सेल करने को कह दिया है। मार्केट में ये कितने का बिकता है। टाइम से अम्मी भी ना मेरे पे गुस्सा कर रही है कि जल्द बेच दो, क्यों रखा हुआ है, काफ़ी टाइम से बोला हुआ है। तो देखता हूँ कितने का बिकता है ये। वहाँ मार्केट जाके आपको बताता हूँ। आ चुका हूँ मार्केट, एक दो जगह दिखाया भी, बट कोई ले नहीं रहा है लैपटॉप। एक जगह और ट्राई करता हूँ। हम आगे और देख रहे हैं कि कहीं और बिक जाए, क्योंकि कई लोगों ने तो मना कर दिया है। बट देखते हैं, कोई बोलता है अगर कोई ले ले, क्योंकि तोशिबा जो है चलता भी नहीं है और बहुत पुराना है। यहाँ देखिए अम्मी ने ना तड़का लगाने के मान ही गई। मैंने कहा था तड़के वाली दाल बना दी, तो इन्होंने तड़का लगा ही दिया। और यहाँ पे हमारे राइस हो चुके हैं और ये लग रहा है तड़का दाल में। ये लग चुका है तड़का। देखिए ये प्याज और मिर्ची से अम्मी ने बनाया था, इसको फ्राई किया था। यहाँ देखिए हमारी तड़का दाल बन चुकी है। अब इसमें अम्मी थोड़ा नमक डाल रही है, क्योंकि आई थिंक नमक थोड़ा कम हो गया था। धनिया की गार्निशिंग की थी अम्मी ने। और यहाँ पे हमारे राइस हो चुके हैं, ये देख सकते हैं। और तड़के वाली दाल जो है ना बहुत अच्छी होती है। तो अब इसको खा के आपको बताऊँगा कैसा टेस्ट रहा आज की दाल का। तो यहाँ पे हमारा खाना जो है आ चुका है। ये रही रोटी, ये रहे राइस, और ये रहे हमारे वेज कबाब, ये रही लौकी की सब्ज़ी जो अम्मी ने बनाई थी, और ये रही हमारी दाल फ्राई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना लंच। ठीक है अम्मी, निकालिए और आपको खा के बताते हैं कि कैसे लगे ये वेज कबाब और ये लौकी की सब्ज़ी और दाल फ्राई। और यहाँ पे देखिए अब मैं पहली बाइट ले रहा हूँ खाने की। बहुत ही मस्त है माशाल्लाह। जो वेज कबाब के क्रिस्पीपन है ना, वो बहुत ही मुंह में जाने के बाद पता लग रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं आज मैं अपनी बाइक जो है ना वॉश करने जा रहा हूँ। बहुत दिन से खड़ी है, ऑलमोस्ट रमज़ान से पहले की खड़ी है, बहुत गंदी हो रखी है। ये मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ, क्योंकि जिम जाते वक्त ही चलाता था। अभी मैं जिम नहीं जा रहा, तो अब मैं स्टार्ट करने वाला जिम। तो आज इसे वॉश करेंगे अपने फ्रेंड की शॉप पे। और ये मेरे को धक्का मार के स्टार्ट करनी पड़ी, क्योंकि बैटरी हो गई थी डाउन। तो अभी ये स्टार्ट हो चुकी है। साउंड सुन सकते हैं आप इसके इंजन का। अब मैं जाऊंगा इसको वॉश करने। तो यहाँ देखिए हमारी जो बाइक है वॉश करने आ गया हूँ मैं अपने फ्रेंड के साथ। ये देख सकते हैं बहुत गंदी हो चुकी थी। मैंने स्टार्ट करके छोड़ रखी है, क्योंकि ना बैटरी चार्ज हो जाए, क्योंकि बैटरी चार्ज होने में भी टाइम लगता है। हाँ भाई, क्या कर रहे हो? बाइक ट्राई कर रहा हूँ, देख लो कितनी बेस्ट है। क्या हो गया था बाइक में इतना? बाइक की हालत खराब थी, 2 महीने से खड़ी हुई थी। अच्छा जी, 2 महीने तो से इतने दिन से चलाते क्यों नहीं हो तुम? बाइक सिर्फ जिम जाने के लिए रखी हुई थी। ओ भाई, जिम जाने के लिए इन्होंने R15 रख रखी है भाई। बड़े लोग, बड़ी बड़े बात लोग है। लिए छोटे लोग। ये देखो पूरी मेहनत कर रहा है, शैम्पू लगाया हुआ है, शैम्पू के साथ पूरा चमका देंगे, तालियां बजाइए इनके लिए। बहुत मेहनत करते हैं। आप पहले यही काम करते थे? पहले यही काम करते थे। यहाँ देखिए हमने गाड़ी तो चमका दी है, धोई थी। धोने के बाद पता लगा ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, क्योंकि हमने चलती हुई गाड़ी में धो दी थी। भाई साहब आपने चलती हुई गाड़ी धो दी। अरे भाई साहब, हमें नहीं पता था भाई साहब। हमने चलती गाड़ी के अंदर से फिल्टर में पानी मार दिया। अब इसकी सांसें वासें हो गई हैं बंद। बहुत देर धक्का मार लिया है, कुछ नहीं हो रहा है। भाई देखने मैकेनिक बुलाया हमने। ये सर्विस पड़ी मेरे को बहुत महंगी। फ्री की सर्विस इतनी महंगे पड़ने वाली है, मुझे एहसास हो गया। तो भाई साहब देखो, होता ऐसा है, अगर पानी के प्लांट पे आके गाड़ियाँ धुलवाओगे तो फिर आपके साथ ऐसा ही होगा। गलत बात है, भाई ने बदला लिया है मेरे से, कोई बात नहीं। अभी आ रहे हैं हमारे भाई, आ रहे हैं मैकेनिक भाई। अभी वो आके इसको सुधारेंगे, तो आपको फिर से अब ये दिख अरे मैकेनिक शॉपिंग करके
ओ भाई साहब, यहाँ देखिए बाइक में कुछ प्रॉब्लम आ गई है तो इसको खोलना पड़ रहा है। आई थिंक कोई वायर हट गई है। तो फाइनली हमारी गाड़ी जो है स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे कोई इशू था और बैटरी डेड थी। भाई असलम ने स्टार्ट करी है अपने हाथों से। कैसे स्टार्ट करी है भाई, आप कुछ बताना चाहेंगे? भाई इसकी बैटरी पूरी डेड हो चुकी है। ओके। जंपर्स लगाए हैं। ओहो, जंपर कौन, वो जो लेडीज पहनती है वो वाला? नहीं वो वाला नहीं है, बैटरी जंपर्स होते हैं। अच्छा। और यहाँ देखिए हमारी चाय जो है पूरी हो चुकी है। अब ये लगता है गिर जाएगी, जल्दी बंद करिए इसे। तो अब बताता हूँ मैं आगे कि चाय के साथ आज क्या है। और यहाँ देखिए ये है आज की चाय के साथ डिश। इसका नेम है चिकन रोल। और यहाँ पे हमारी रही चाय हम तीनों की। तो चलिए अब रोल खा के बताता हूँ आप लोगों को कैसा है। थोड़ी सी बाइट लेता हूँ, बहुत हैवी है, बहुत यमी है। ये हम लोग पहुँच चुके हैं, सामने आपको जाम मस्जिद दिख रहा हुआ है। ये जाम मस्जिद की बैक साइड है। और ये रहे हमारे असलम और असलम भाई के साले। ये रहे हमारे अकरम। और अकरम आपको कैसा लग रहा है जाम मस्जिद आके? भाई कह रहा है मुझे बहुत अच्छा लगता है जाम मस्जिद आप जब जाते हो। यहाँ देखिए हम लोग आ चुके हैं जाम मस्जिद में। ये सामने मीनार रेस्टोरेंट है, मीनार कैफ़े देख सकते हैं। हम लोग चल रहे हैं, ये चिखली कबर वाली रोड है। इसी रोड पे असलम चिकन सब है और बिस्मिल्लाह। हाँ भाई अकरम, कैसा लग रहा है आपको फिर से जाम मस्जिद आके? ये तो दूसरा घर है, हर कभी आ जाते हैं यहाँ पे। दूसरा घर है? वाह जी वाह, भाई साहब कह रहे हैं ये दूसरा घर है। मन उठाया यहीं आ जाते हैं। ये हमारे चाचा चिकन फ्राई वाले। और ये रहा असलम चिकन, देख सकते हैं। ये आ गए हमारे चालसा बूट, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब असलम भाई ट्राई करके देखेंगे और आपको दिखाते हैं कैसी फिटिंग आई इसकी। चलो भाई ट्राई करके देखो। अब ये देखिए भैया जो है ना पन्नी पहना रहे हैं, क्योंकि इजीली शूज़ जो है ना पैर में आ जाए, क्योंकि पैर जो है ना इनके बहुत बड़े हैं। चलो भाई बढ़िया। नहीं वो ब्लॉगिंग में कह रहा है यार। सही है भाई, बहुत बहुत बढ़िया फिटिंग आई है। हाँ भाई मस्त रहा है, फॉर्मल पहनने के बाद और ज़्यादा बेटर लगेगा। बिल्कुल, भैया भी कह रहे हैं। भैया तो तारीफ़ करेंगे बट सच में अच्छा है। नहीं भैया अच्छी तारीफ कर रहा है, सोल क्रैक हो जाए तो नई जोड़ी देंगे भैया, ठीक है। आप भी आके ट्राई करें। जामा मस्जिद रोड, चिखली कबर रोड पे है ये शॉप का नाम 367 मदार मटिया में जामा मस्जिद। मेरा नाम मोहम्मद अदनान, इनका नाम मोहम्मद फरीश। ओके, आप भी आके ट्राई करें, बहुत रीजनेबल प्राइस है भैया का। ये हो गया फाइनल। तो अब हम लोग आ चुके हैं असलम चिकन, क्योंकि हम लोग पर नजर डिनर। तो यहाँ पे स्पेशली हम लोग आसिफ भाई को इसलिए लेके आए थे क्योंकि हम लोग साथ में डिनर करना। देखिए ये भाई जो है ना फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं हमारे दोनों भाइयों की। मस्त मस्त फोटोग्राफर है, वाह जी वाह। एक मिनट कह के 10 मिनट कर दिए, एक भी फ़ोटो नहीं खींची इन्होंने। ये आ गए हमारे 2 हाफ और 1 नंबर मक्खन मार के है। भाई रोटी दे दो। भाई रोटी भी दे दो, कोल्ड ड्रिंक भी दे दो, मज़ेदार। अब आपको खा के बताते हैं कि कैसा टेस्ट है आज का। असलम भाई हमारे पहली बाइट लेते हुए बिस्मिल्लाह। हाँ भाई कैसा टेस्ट है आज का? बेहतरीन कह रहे हैं, कुछ और नहीं बोल रहे हैं। शायद इन्होंने पैसे ले रखे असलम भाई से, नीचे वाले। पहली बाइट में मसाला ज़्यादा आता है। ओहो, तो बड़े वाले असलम भाई से बोलना पड़ेगा। असल में ये दोनों भाई असलम भाई ना, ये भी असलम भाई, नीचे वाले भी असलम भाई, और ये हमारे अकरम भाई। अब अकरम भाई खा रहे हैं और यहाँ पे हमारे आसिफ भाई भी खा रहे हैं। आसिफ भाई आप खा के बताएं कैसा लग रहा है? आसिफ भाई ने थम्स अप कर दिया, बोलेंगे नहीं, कहने में ऐसे ही बता दूँगा। यहाँ देखें हमारे कबाब बन रहे हैं। ओपनिंग शाही महफिल से ले, और यहाँ पे हमारे कबाब जो है पैक हो रहे हैं।
ये देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे मक्खन। ये रहा मक्खन भाई डालने, ये रहा भाई। अब इसको पैक कर देंगे और घर जाके बताते हैं इनका कैसा टेस्ट है। ले लिया हमने शाही महफिल, चलो भाई। और यहाँ हम लोग घर की तरफ पहुँच चुके हैं। तो यहाँ पे अकरम जो है अपनी बुलेट पे है, मैं अपनी स्कूटी पे हूँ, और असलम और आसिफ भाई जो है कार से गए हैं। तो इसी के साथ चलिए करते हैं ब्लॉग को एंड, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंडों के साथ, और कमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।